अलाकोम एरिमरे-वरिवन वेलकुम बेक टू मैं चैनल इम्रा कीचन ऐसे चीली बाव एक चिली तो चली अपनी लिए डिया वीडियो निया और आ एक चिलीज्टी रहे हैं लिए व्यकिकश क Bowl टैंग हिरा छीम कही लिए हम ने उड़ रेख़तेता हैं अद्रग कटू परा लिया था वह भी हमने कद्दू कसक लिया बारी और यह टेबल स्पून वन टेबल स्पून जो है मैदा है और वन पिंच कलर है और दो यह गभी इसमें डालेंगे जब इसको तोड़ेंगे अंडो को यह हमने दो शिम्ला मिर्च लेथे जो हमने बारी कट क ह्यां गुael है आपको मेरी जम्ला मेरा 500 बारी 1 दो है यह मंत कि हमने ऐतीस्पून एच्ए मसाला लियां आपशे नहीं हमाए चाहट पारी अपरी आप टीस्पून तो है hot मैरा गाले से मड्याट करा दालेंगे यह बारी हमने हमने कुर। तो है ऊंद्य किछ श्लद मचनी क मेदा जो लिया था यह भी सब डाल देंगे और यह दोनों अंडे इसी में हमें डालना है कि इसमें नमक डालेंगे अब इसको हम इसमें जो है हलका हम हास्ते सब पूरा मिक्स कर लेंगे अच्छा से अमने नमक अच्ट पर मिर्शै कर अपने यह कर लेंड जोजें डालें। बावल वाओं प्लिए के दो करीज अपार दाएं है ऐसे मिक्स कराएं अब इसको छोटे चोटे जालें लेंगे यहीं घना है को अपिर दोने ज़्ट अच्छी साइड से इसको अच्छी इस अपने अज़ु और निवाने इसा अच्छी आधने को अगोड़ें निलीगक अच अब इस सब में प्राइटर लेना है सारे प्राइटर प्राइटर हो गए है अच्छा दोने पाल दीदिटी प्राइटर प्राइटर दीदी प्राइटर देख दूँगि अपरशाब दीदी नमक दाल दिया हमें एक चमच आपको नमक दाल शोस दालेंगे तो जो है टेबिलिस्पून डालना इसमें इसको अच्छे से मिक्स कर ले और थोड़ी सी एक चमच करीब चीनी डालेंगे अगर आपके पास यह ना हो तो कोई दिकत नहीं हम आपको पहले बता चुके हैं एक चम्मचा मैदा ले ले टेबल स्पून अगर टी स्पून लेना है तो दो चम्मच ले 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 उसमें एक चम्मच काली म्रीज डाल के बस वही टेस्ट आएगा कोई फरक नहीं होगा कि अवह हो गया कि इसमें हम जाल देंगे सारः और इता हुआ हाँ टोड़ा सी पानी दालेंगे हल्का ळालना भिधTube डाला ऑग इसको फट्शे से मिंक्स कर देंगे थो बस कि सिर्फ एक मिनट पका यह बस बस ही पक गया है अब हम इससे जो है गय सॉफ कर देंगे अब इससे सर्विंग जो है प्लेट में निकालेंगे यह देखिए एक दम रेडी है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज हमें लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल न भूलें कि मेरी रेस्पी कैसी लगी आपको अल्ला हाफीज दौाओं में याद रखेगा अपना ख्याल रखेगा